हेलो दोस्त। आज जानेंगे ड्यूल बारे में। जो ड्यूल होता है, DOL, ये हो गया हमारा डायरेक्ट ऑनलाइन चार्टर। इसमें दो वायरिंग होता है। हमारा एक हो गया जो कंट्रोल वायरिंग हो गया, एक हो गया पावर वायरिंग हो गया। दोनों बारे में जान लेंगे तो हमें इसको 100% कनेक्शन भी कर सकते हैं और प्रैक्टिकल भी आराम से कर सकते हैं। तो जो हमारे जो ड्यूल बनने के लिए हमको क्या क्या चाहिए इसमें, सबसे पहले तो हमको MCB का जरूरत है। MC। सेकंड में हम क्या जरूरत है, कंडक्टर। कंडक्टर के बाद में OLAR, बोल मतलब ओवर रोड प्रोटेक्शन, नहीं तो रिले भी बोल सकते हैं। उसके बाद में चार में MC स्विच और एनो स्विच। MC का मतलब हो गया, ये नॉर्मली कंडीशन में क्या होता है, जो नॉर्मली कंडीशन में MC क्या होता है, ये क्लोज रहता है। जो हमारा UNC हो गया, ये नॉर्मल में क्लोज रहता है। मतलब इस तरह का, जैसे मैं यहाँ से मतलब फेज का सप्लाई दिया है। MC में क्या होता है, अब इस कंडीशन में MC में क्या है, कंटिन्यू सप्लाई जा रहा है मेरा, ये आगे तक सप्लाई जा रहा है। जैसे मैं यहाँ से प्रेस करूंगा, नीचे प्रेस करूंगा ऐसे, तो क्या होगा, यहाँ सप्लाई देना बंद कर देगा। इसीलिए ये हमारा हो गया MC पुश बटन। हमारा जो सेकंड वाला है वो है एनो स्विच। एनो स्विच मतलब क्या हो गया, एकदम से यहाँ से एकदम की तरफ से यहाँ से फेज का सप्लाई दिया है। अभी इस कंडीशन में क्या है, एनो में क्या है, ये हमारा सप्लाई भी नहीं दे रहा है, ये आपस में टच नहीं है, ये ओपन है। मैं जैसे यहाँ से नीचे प्रेस करूंगा, ये क्या सप्लाई देने लगेगा। जैसे मैं हटा दूंगा तो ये क्या होगा, सप्लाई देना बंद कर देगा। ये हो गया हमारा ये नो। नॉर्मली कंडीशन में ये हमारा क्या है, नो क्या है नॉर्मली, ओपन कंडीशन में रहता है, ओपन रहता है। हमारा जो एनसी क्या हो गया, ये नॉर्मली नॉर्मल क्या रहता है, क्लोज रहता है। नॉर्मली क्लोज रहता है, क्लोज रहता है। जो हमारा एनसी क्या है, नॉर्मली क्लोज रहता है। अब इसको क्या करते हैं, हम पहले कंट्रोल डायग्राम बनाते हैं, इसके बाद में बनाएंगे पावर डायग्राम। ठीक है दोस्त। सबसे पहले हम क्या करेंगे, एक फेज की सप्लाई लेते हैं, एक फेज की सप्लाई लेते हैं। सबसे पहले क्या करेंगे, फेज की सप्लाई ले लेंगे।
सप्लाई लेंगे, उसके बाद में यहाँ के एमसीबी लगा देते हैं। एमसीबी लगा दें, उसके बाद में क्या करेंगे, एम सी बी, उसके बाद में क्या करेंगे, ओ एल आर लगा लेंगे। ओ एल आर ओवर योर, उसके बाद में क्या लगाएंगे, एनसी पुश बटन, एनसी पुश, एनसी पुश बटन लगा दें। उसका मैं ये भी बोल सकते हैं, तो हम बोल सकते हैं क्या है, स्टॉप पुश बटन भी बोल सकते हैं। ना जैसे यहाँ में से बंद करेंगे तो ये डिस्कनेक्ट कर लेगा और सप्लाई हमारा ब्रेक कर लेगा। उसके बाद में क्या करते हैं, उसके बाद में एनसी पुश बटन आगे लगाते हैं, एनसी, सॉरी एनसी नहीं, सॉरी एनो, यहाँ पे क्या करेंगे, एनो पुश बटन लगाते हैं, एनो, एनो, एनो पुश बटन। उसके बाद में क्या रहेगा, यहाँ पे हमारा कॉइल रहेगा, यहाँ पे हमारा कॉइल रहेगा, जो हमारा मैग्नेट बनाएगा। ये हमारा A1 हो गया, ये हमारा A2 हो गया। यहाँ तो हम फेज दे दिए, थोड़ा में न्यूट्रल दे देते हैं, ये हमारा न्यूट्रल हो गया, न्यूट्रल आके इसके साथ कनेक्ट हो गया। अब क्या है, जैसे हम इसको एनो पुश बटन को मतलब प्रेस करेंगे, ये क्या है ना, हमारा कॉइल कॉइल मैग्नेट देना स्टार्ट कर लेगा, जब एक मैग्नेट बना देगा, जो मैग्नेट बना देगा इसी का ऊपर एक आरएन ब्लॉक रहता है, जो कंडक्टर ऊपर एक आरएन ब्लॉक रहता है। इसमें दो तरह का रहता है, एक रहता है हमारा एनो और एनसी रहता है, दो एनो एनसी दो दोनों रहता है। एक तो क्या है, पहले से टच रहता है, जो एनो है पहले से ओपन रहता है। ये जैसे ही हमें यहाँ से पुश करेंगे, मतलब एनो पुश बटन को प्रेस करेंगे, ये क्या होगा, जो हमारा आयरन ब्लॉक है, ये हमारा आयरन ब्लॉक है ऊपर वाला, ये वाला, ये हमारा क्या है, आयरन ऑन आयरन ब्लॉक, ये आयरन ब्लॉक हो गया ये हमारा। ये क्या होगा, जैसा हमें प्रेस करेंगे यहाँ से, एनो जो एनसी हो जाएगा, एनसी हमारा एनो हो जाएगा। तो हम क्या करेंगे, ये वाला जो यहाँ पे जो एनो है, एनो का एक पॉइंट है, यहाँ से कनेक्ट कर लेते हैं। दूसरा वाला जो एनो का पॉइंट है,
इन्हें के साथ कनेक्ट कर लेते हैं। मतलब जो एनो का काम जो है ना, जो होल्डिंग बनाने के लिए, ये हमें आर्डियन ब्लॉक में, ये क्या है, जैसे कॉइल एक्टिव हो जाएगा, ये क्या है, एनो एनसी बन जाएगा, एनसी एनो बन जाएगा। जो हमारा एनो इसे कॉइल एक्टिव हो जाए तो एनसी बन जाएगा। ये हमारा जो पॉइंट है, ये आपको हमारा होल्डिंग बना देगा। ठीक है दोस्त, ये हमारा हो गया मैग्नेटिक कॉइल हो गया। ठीक है दोस्तों, अभी बनाते हैं दोस्त पावर डायग्राम बनाते हैं। ये तो हमने कंट्रोल डायग्राम समझ लिए हैं, ये हमें पावर डायग्राम बनाते हैं। यहाँ से यहाँ पावर डायग्राम बनाते हैं। पावर डायग्राम के लिए सबसे पहले हमको 3 फेज की सप्लाई लेना पड़ेगा। थ्री फेज की सप्लाई लेना पड़ेगा। आर वाई और यू। सबसे पहले क्या करेंगे सबसे पहले दोस्त एमसीबी लगाएंगे। यहाँ हो गया, एमसीबी हो गया। उसके बाद में क्या करेंगे दोस्त, कंडक्टर लगाएंगे। ये हमारा कंडक्टर हो गया। तो बना लेते हैं। ये हमारा हो गया कॉयल, जो मैग्नेटिक कॉयल हो गया। ठीक है दोस्त, इसका आगे क्या करते हैं, सप्लाई आगे ले लेते हैं। बाद में ये हमारा यहाँ लगाते हैं, वो एल आर। जो ये हमारा हो गया ओ एल आर। ओलर मतलब क्या, ये हो गया ओवर रोड गिर गया। ये हमारा हो गया कंडक्टर। ये हमारा कंडक्टर हो गया, ये हमारा कंडक्टर की कॉइल हो गया। ये ठीक है दोस्त, ये हमारा हो गया क्या है, 3 फेज की मोटर हो गई। ये 3 फेज की मोटर हो गया। ठीक है दोस्त, ये हमारा हो गया कंट्रोल डायग्राम, ये पावर डायग्राम। थैंक यू दोस्त, वीडियो अच्छा लगा तो लाइक एंड शेयर एंड सब्सक्राइब।
देखिए दोस्त, ये हमारा जो कंडक्टर को हमें कंट्रोल डायग्राम से इसको होल्डिंग करेंगे, मतलब इसको चलाएंगे। जैसे इसका जो सप्लाई देंगे, ये कंट्रोल डायग्राम से ही मतलब सप्लाई देके इसको चला चला सकते हैं। मतलब पावर आगे जो कंटैक्ट होगा, यहाँ जो कंटैक्ट होगा, ये कंट्रोल डायग्राम से ही इसको सप्लाई देंगे, कॉइल को देंगे, तभी ये आपस में कंटैक्ट कराएगा। ठीक है दोस्त।